सबसे पहले बाउल में चावल डालकर अच्छे से धोकर इन्हें पानी में भिगोकर रख दें। फिर मिट्टी के बर्तन में चिकन लें और इसमें हल्दी, लाल मिर्च, गरम मसाला, किचन किंग, नमक, अदरक, लहसुन की पेस्ट और दही डाल दें। फिर प्याज काट कर इन्हें डीप फ्राई करें और चिकन में मिलाकर हिलाएं। फिर धनिया, पुदीना और हरी मिर्च को भी इसमें मिलाकर हिलाएं और मिट्टी की हांडी में गरम तेल में तैयार मिश्रण को डालकर हिलाएं। फिर थोड़े सूखे मसाले, धनिया, हरी मिर्च को गर्म पानी में डालें। थोड़ा नमक और तेल डालकर इसमें चावल मिलाकर उबाल लें। फिर उबले चावल को छानकर चिकन में डालकर थोड़ा दही, धनिया, पुदीना, फ्राइड प्याज और बटर डालकर इसे फॉइल पेपर और मिट्टी के बर्तन से ढककर पकाएं। और लीजिए, तैयार है आपकी लजीज चिकन बिरयानी।